So we'll start from your defects or imperfection in solid. Right, defect or imperfection in solid. Okay. So first we should know what is the ideal crystal, huh? Ideal crystal, okay. So what is this ideal crystal? The crystal in which crystal in which all the lattice point all the lattice points are occupied by the component particle or groups of particles. Groups of particles is called an ideal crystal. Huh? It is called an ideal crystal. Okay. The ideal crystal are grown up at absolute Kelvin temperature. Absolute Kelvin temperature. That is what zero Kelvin. Okay. So this is the important definition about the ideal crystal. The ideal crystal in which the all lattice points are occupied by component particles or group of particles is called what? Ideal crystal. Okay. So it will be a grown up at what? At the absolute Kelvin temperature or zero Kelvin temperature. So what about the imperfection? So okay. So we can say that when solids are what? Imperfect. Right. It means what? When we increase the temperature, then molecule will vibrate. Your molecule is what? Starts this motion. And therefore, their position can be changed. Means what? Therefore, the ions may be lose their usual sites and either get the missed or occupy the interstitial position in the crystals. Right, because of that, here is the defects create. Right, yeah, defects produced. So this type of crystal is called what? Defected crystal, yeah, imperfect in imperfection in the solid. So what I'm saying, this ideal crystal is present at the what? Zero Kelvin temperature. But when we increase the temperature, then movement of molecule or motion of the particles will increase. Because of that, their imperfection will create. How many types of the defects are here? Right.
Okay, here I'm writing this. The naturally occurring crystalline substances do not have perfect crystal structure. Perfect crystal structures. They have some disorder. Or irregularities. ठीक है, डिसऑर्डर वाज इरेगुलरिटी. इन द स्टैकिंग ऑफ एटम. ठीक है, सच इरेगुलरिटीज in the arrangement of constituting particle of a solid are called defects or imperfection. इसी को कहते हैं defects, otherwise imperfection. डिफेक्ट क्यों होता है? बिकॉज ऑफ द प्रोसेस ऑफ क्रिस्टलाइजेशन. सो वी कैन से दैट डिफेक्ट्स आर क्रिएटेड ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ crystallization. Now, there are three types of defects. Okay. इसमें थ्री टाइप्स में डिफेक्ट में होते हैं, जैसे पॉइंट डिफेक्ट्स, लाइन डिफेक्ट्स, राइट, एंड प्लेन डिफेक्ट्स. इसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट होता है ना, वो कैसा होता है? पॉइंट डिफेक्ट. तो मैं लिखता हूं यहां पे, देयर आर थ्री टाइप ऑफ डिफेक्ट. Types of defects. Point defects. Okay. Second one is what?
line defects, and third one is what? Plane defect. इसमें से मुझे बस डिस्कस करना है किसके बारे में, पॉइंट डिफेक्ट्स के बारे में, राइट ना. सो पॉइंट डिफेक्ट्स क्या होता है, देखो यहां पे मैं लिखता हूं, पॉइंट डिफेक्ट. पॉइंट डिफेक्ट्स इन द सेंस व्हाट, irregularities at the lattice point. Lattice point पे irregularities होती है, उसी को बोलते हैं हम लोग point defect. अब देखो point defects कितने types के होते हैं और इसको कैसे classify करते हैं, तो यहाँ पे एक चार्ट बनाता हूं मैं सिंपल सा, इसके बाद एक एक को मैं एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है. तो फर्स्ट यहां पे लिखता हूं मैं क्रिस्टल डिफेक्ट, क्रिस्टल डिफेक्ट्स. This is what three types. First, then second, and third. ठीक है. First क्या होगा बेटा यहाँ पे? That will be stoichiometric defect. Metric defect. Okay. यहां पे क्या होगा? Impurity defect. और यहां पे क्या हो जाएगा? नॉन स्टॉइकोमेट्रिक डिफेक्ट. हाँ, नॉन स्टॉइकोमेट्रिक डिफेक्ट, ठीक है. ये तीन टाइप के डिफेक्ट हो गए. स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट्स, इंप्यूरिटी डिफेक्ट्स एंड नॉन स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट्स. देखिए यहाँ पे क्या क्या मैंने बताया आपको, स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट्स, इंप्यूरिटी डिफेक्ट्स एंड नॉन स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट्स, ठीक है. चलिए इस बात को हम लोग यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं, कौन कौन से होते हैं, कैसे होते हैं. ठीक है, क्या हो गया? स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट्स, इंप्यूरिटी डिफेक्ट्स एंड नॉन स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट्स. चलिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं क्या क्या होते हैं, कैसे होते हैं, वन बाय वन. पहले इसको देखते हैं, स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट्स. इसको फर्दर क्लासिफाइड किया जा सकता है, इट इज ऑल्सो टू टाइप्स. ठीक है, इसको हम कहेंगे यहां पे दिस इज स्कॉटकी डिफेक्ट एंड फ्रैंकल डिफेक्ट. हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट है. स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट्स में दो होंगे, स्कॉटकी डिफेक्ट
और यहाँ पे होगा फ्रैंकल डिफेक्ट। स्कॉटकी डिफेक्ट एंड फ्रैंकल डिफेक्ट, ठीक है। नॉन स्टोइकोमेट्रिक में कैसे होंगे, इसको कुछ और हम लोग डिवाइड कर सकते हैं यहाँ पे, जैसे हम लोग कहते हैं वैकेंसी डिफेक्ट या सेल्फ इंटरस्टिशियल डिफेक्ट, वो फर्दर है, मैं उसको एक्सप्लेन करता हूँ एक वन बाय वन, बट मेन ये दो ही होते हैं स्कॉटकी फ्रैंकल, राइट। अब देखो जैसा इम्प्यूरिटी डिफेक्ट, ये दो टाइप के होंगे, सब्स्टिट्यूशन और इंटरस्टिशियल, इसको भी टू टाइप्स का कर लेते हैं हम लोग। This one is what? Substitution substitution impurity defect ठीक है, और दूसरा स्टोइकोमेट्रिक में कौन कौन से होंगे देखते हैं हमें। इसमें भी दो टाइप्स के होंगे, हम लोग ले लेते हैं इसमें पहला होगा इसमें पहला ले लेते हैं हम लोग, दैट इज व्हाट मेटल एक्सेस डिफेक्ट, और यहां पे कैसा होगा नॉन मेटल या मेटल डिफिशियंट है डिफेक्ट, मेटल डिफिशियंट है। इतने डिफेक्ट्स के बारे में आज डिस्कस करना है और इसको कंप्लीट करेंगे हम लोग, राइट। सो दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट डिफेक्ट्स, दिस इज लास्ट टॉपिक ऑफ दिस सॉलिड स्टेट, और ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसमें से क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है ओके। अब जरा देखो यहाँ पे वन बाई वन मैं आपको एक्सप्लेन करके देता हूं। पहला स्टोइकोमेट्रिक पॉइंट डिफेक्ट,
वन बाय वन एक्सप्लेन करता हूं मैं। देखिए इसमें पहला लेते हैं हम लोग स्टोइकोमेट्रिक, पॉइंट डिफेक्ट, ठीक है। अब देखो ये स्टोइकोमेट्रिक पॉइंट डिफेक्ट्स क्या होते हैं, तो बात कर लेते हैं हम लोग। इन दिस डिफेक्ट In this defects, the stoichiometric remain unchanged, right? In this defect, the stoichiometry remains unchanged. ठीक है, इन अदर वर्ड रेशियो ऑफ नंबर ऑफ एटम्स और आयंस बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए एटम्स और नंबर ऑफ कैटायंस एंड एनायंस, एनायंस ऑफ कंपाउंड रिमेंस द सेम एज रिप्रेजेंटेड बाय इट्स केमिकल फॉर्मूला। ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया, स्टोइकोमेट्रिक पॉइंट डिफेक्ट मींस व्हाट, यहां पे ऐसा डिफेक्ट होता है जहां पे रेशियो जो रहेगा वो एज इट इज रहेगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे। ठीक है, रेशियो रिमेन एज इट इज, कैटायन एनायन का रेशियो या फिर जो नंबर ऑफ एटम्स है दैट रिमेन सेम एज इट इज, जो उसके फॉर्मूला में कंपाउंड के फॉर्मूला में रिप्रेजेंट किया जाता है उसके एज इट इज रहेंगे, उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। अब इसमें मेन मैंने आपको बताया था दो डिफेक्ट, दैट इज व्हाट स्कॉटकी एंड फ्रैंकल, बट उसके पहले दो डिफेक्ट हम लोग देखते थे, दैट इज व्हाट वैकेंसी डिफेक्ट एंड सेल्फ इंटरस्टिशियल डिफेक्ट। तो इसको दो एक्स्ट्रा डिफेक्ट है यहाँ पे, वो मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। इसमें पहला है वैकेंसी डिफेक्ट, वैकेंसी डिफेक्ट। अब देखिए वैकेंसी डिफेक्ट क्या होगा, ड्यूरिंग क्रिस्टलाइजेशन ऑफ During crystallization, during crystallization of a solid, a particles is missing from its regular side. From its regular side in the crystal lattice, the missing particles
the missing particles creates vacancy. In the lattice structure. In the lattice structure. The vacancy defects can also be developed when the substance is heated. ठीक है, अब जरा देखो बेटा यहाँ पे क्या मैंने एक्सप्लेन किया, क्या चीजें मैंने एक्सप्लेन किया उसको एग्जांपल में देख लो. सपोज यहाँ पे मैंने कोई क्रिस्टल ले लिया, कोई ऐसा लैटिस स्ट्रक्चर सॉलिड का सिंपल सा, यहाँ पे ऐसा ले लिया मैंने. अब इस केस में जो यहाँ पे पार्टिकल्स होंगे, जैसे यहाँ पे कोई पार्टिकल्स, यहाँ पे कोई पार्टिकल है, यहाँ पे पार्टिकल है, ये दे आर अरेंज प्रॉपरली राइट, रेगुलर अरेंज है, ऐसा कह सकते हैं ये रेगुलरली अरेंज है, ये परफेक्शन के साथ है. ये परफेक्ट क्रिस्टल है, लेकिन अगर यहाँ पे कोई भी साइड पे जो पार्टिकल है वहां पे नहीं है, मिसिंग है राइट, इसको मैं ऐसा डॉट से दिखा देता हूं. यहाँ पे भी ऐसा मिसिंग हो गया राइट. नाउ यू आर ऑब्जर्विंग हियर, दिस इज कॉल्ड व्हाट, वैकेंसी राइट है, यहाँ पे वैकेंसी क्रिएट हो गया. ठीक है, तो ये इसी को कहते हैं हम लोग वैकेंसी डिफेक्ट. तो यहाँ पे जो मास ऑफ सब्सटेंस होगा क्या होगा, डिक्रीज होगा. देखो यहाँ पे क्या क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेस है, मास ऑफ सब्सटेंस डिक्रीजेस, दूसरा वॉल्यूम रिमेन अनचेंज, तीसरा डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस डिक्रीजेस. यस, after this vacancy defect density and mass will decrease but volume remain as it is. So this is the vacancy defect. Now second one is what, second this is called what, self interstitial defect in elemental solid, huh, self interstitial defect in elemental solid. ठीक है, self interstitial defect in elemental solid. देखते हैं क्या है ये, यहां पे स्टार्ट करते हैं. Interstitial site देखो, तो यहां पे ये जो बीच का जगह होता है ना, इसी को बोलते हैं इंटरस्टिशियल साइट. हाँ, जब पैकिंग हो जाती है वहां पे जो
vacant place person, that is what interstitial site. So interstitial site in crystal or the space और वायर्ड, इसी को वायर्ड भी बोलते हैं लोग, इन बिटवीन द पार्टिकल, इन बिटवीन द पार्टिकल्स एट लैटिस पॉइंट, लैटिस पॉइंट when some particle of crystalline element ऐसा लिखेंगे क्रिस्टलाइन एलिमेंटल सॉलिड ऑक्यूपाई इंटरस्टिशियल साइट मैं एक्सप्लेन करता हूं ये भी टू टाइप्स के हो सकते हैं जरा मेरी बात को समझना यहाँ पे हाँ इट इज ऑल्सो टू टाइप्स फर्स्ट ए एन एक्स्ट्रा पार्टिकल occupy an empty interstitial space in the crystal structure जैसे एग्जांपल देखेंगे एग्जांपल में आपको समझ आएगा परफेक्टली क्या बता रहा हूं ठीक है देखो यहाँ पे कैसे बताया मैंने कि एक्स्ट्रा पार्टिकल्स ऑक्यूपाइज एंड द एम्प्टी स्पेस या एम्प्टी इंटरस्टिशियल स्पेस इन द क्रिस्टल स्ट्रक्चर्स ठीक है जैसे मैंने अगर स्ट्रक्चर का ये बनाया यहाँ पे तो स्ट्रक्चर कैसे बनाऊंगा मैं देखो ध्यान से सिंपल सा कॉन्सेप्ट है चलिए ऐसा कुछ अगर हो गया क्रिस्टल यहाँ पे तो अगर मैंने यहाँ पे सब पार्टिकल्स ले लिया लाइक दिस 1, 2, 3, 4, 5, 6 ऐसा राइट ऐसा कुछ ले लिया मैंने राइट
अब यहाँ पे एक्स्ट्रा कुछ आ जाएगा इंटरस्टिशियल पोजीशन पे लाइक दिस वन, ये एक्स्ट्रा आ गया राइट, दैट इज कॉल्ड व्हाट एक्स्ट्रा। तो ऐसे डिफेक्ट्स को हम लोग कहते हैं क्या, सेल्फ इंटरस्टिशियल डिफेक्ट्स इन एलिमेंटल सॉलिड, ठीक है। सेकेंड जो होता है वो क्या होता है, बी टाइप, इन एन एलिमेंटल सॉलिड एलिमेंटल सॉलिड अ पार्टिकल्स गेट शिफ्टेड shifted from its original lattice from its original lattice point and occupies an interstitial space in crystal. इसका मतलब क्या हो गया, यहां पे जो डिफेक्ट हो रहा है ना वो कैसा हो रहा है डिफेक्ट, ये डिफेक्ट ऐसा हो रहा है कि यहां पे जो कंस्टिट्यूटिंग पार्टिकल है, यहां पे जो कंस्टिट्यूटिंग पार्टिकल है ना, दीज पार्टिकल्स इज व्हाट अरेंज बट सम पार्टिकल लीव इट्स स्टेट या लीव इट्स साइट एंड ऑक्यूपाई द इंटरस्टिशियल स्पेस। मैं एक्सप्लेन करता हूं, ये देखो अब यहां पे सपोज ये जो पार्टिकल है ये अपनी जगह पे नहीं है, वो कहां पे आ गया, इंटरस्टिशियल स्पेस पे आ गया राइट। यहां पे एक पार्टिकल है सपोज, इसको ले लिया मैंने, ये यहां पे जगह छोड़ के यहां पे आ गया ठीक है। तो ये जो पार्टिकल्स आए ना, ये और ये कहां पे आ गया, इंटरस्टिशियल। और यहां पे क्या क्रिएट हो गया इसकी वजह से, वैकेंसी। क्या क्रिएट हो गया यहां पे, वैकेंसी। सो दिस इज द इंपॉर्टेंट पॉइंट राइट। अब जरा मेरी बात को ध्यान से सुनो, जो ये दो इंपॉर्टेंट है दैट इज व्हाट स्कॉटकी डिफेक्ट एंड फ्रैंकल डिफेक्ट। हां स्कॉटकी डिफेक्ट एंड फ्रैंकल डिफेक्ट क्या है, देखिए पहला स्कॉटकी डिफेक्ट, इसमें थर्ड टाइप बताने जा रहा हूं स्कॉटकी डिफेक्ट। इसमें स्टोइकोमेट्रिक है, हाँ स्कॉटकी डिफेक्ट वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, स्कॉटकी और फ्रैंकल ठीक है। अब ये देखिए क्या होता है स्कॉटकी डिफेक्ट, दिस टाइप ऑफ डिफेक्ट इज प्रोड्यूस्ड when equal number of cation and anion
equal number of cations and anions are missing from their respective position, leaving behind a pair of holes. ठीक है, पेयर और होल. ठीक है, अब यहां पे लिखेंगे द क्रिस्टल एज अ होल रिमेन्स नेचुरल. ये जो होता है ना, देखो दिस डिफेक्ट इज व्हाट प्रोड्यूस व्हेन द नंबर ऑफ कैटायंस एंड एनायंस आर मिसिंग फ्रॉम देयर रेस्पेक्टिव पोजीशन लिविंग बिहाइंड अ पेयर ऑफ होल्स द क्रिस्टल एज अ होल रिमेन्स. राइट, जब पूरे क्रिस्टल की बात करते हैं रिमेन्स न्यूट्रल बिकॉज because the number of missing positive ions that is what cations and negative ions that is what anions. In the same इसका मतलब क्या हो गया बेटा, स्कॉटकी डिफेक्ट ऐसा डिफेक्ट है जिस जो किसमें होता है आयोनिक कंपाउंड में होता है और उसमें कैटायन और एनायन इक्वल अमाउंट में, अगर दो कैटायन मिसिंग है तो दो एनायन भी मिसिंग होंगे, एक कैटायन मिसिंग है तो एक एनायन भी मिसिंग होगा, तो दोनों के जो मिसिंग नंबर है वो क्या होगा, सेम होंगे. इसके लिए जो न्यूट्रलिटी होती है क्रिस्टल की वो एज इट इज रहेगी, उसमें कोई चेंजेस नहीं आएगा. ठीक है, जैसे देखिए स्ट्रक्चर से आपको सारी कहानी समझ में आ जाएगी. स्ट्रक्चर मैं बनाता हूँ, देखिए स्कॉटकी डिफेक्ट ऐसा कुछ हो गया क्रिस्टल. अगर अब यहां पे जरा देखो मैं क्या बता रहा हूं आपको,
ठीक है, यहाँ पे देखे, अब क्या करना है मुझे, अभी सपोज यहाँ पे कैटेन है, अल्टरनेट होगा ना यहाँ पे, अगर मैंने कैटेन ले लिया, देखो यहाँ पे कैटेन, तो कैटेन कैसे होंगे, अल्टरनेट होंगे, हाँ ये सारे कैटन हो गए, एनएन देखते हैं यहाँ पे, निगेटिव आयंस, यहाँ पे क्या हो जाएगा, अल्टरनेट निगेटिव आयंस हो जाएंगे, यही आयोनिक क्रिस्टल होते हैं ऐसे जा रहे हैं इनका, ये परफेक्ट क्रिस्टल है, बट इसमें डिफेक्ट्स कैसे होंगे, डिफेक्ट्स इन द सेंस सपोज यहाँ पे कैटायन नहीं है और यहाँ पे एनायन नहीं है, मिसिंग, अब सपोज एक कैटायन यहां से गया, एक एनायन यहां से चला गया, कहीं से भी ले सकते हैं, सपोज यहां से चला गया, ये यहां से ले लिया, तो आप देख रहे हो कि टोटल जो कैटायन और एनायन की मिसिंग है नंबर वो कैसे सेम है, तो इसकी न्यूट्रलिटी क्या होगी, मेंटेन होगी, इसके न्यूट्रलिटी में कोई डिफेक्ट नहीं होगा, राइट। अब इसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो लिखते हैं यहां पे, यहां पे लिखता हूं, जैसे इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट तो पहला यहां पे, इट इज अ काइंड ऑफ वैकेंसी डिफेक्ट, it is a kind of vacancy defect. Second, Schottky defects appears generally in ionic compound. Ionic compound in which radius ratio NN is not for बिलो यूनिट, इसका मतलब क्या हो गया, मतलब लगभग इसकी जो रेशियो वो 1 के आसपास आना चाहिए, राइट सर, बिलो यूनिट से बहुत ज्यादा दूर नहीं होना चाहिए, राइट, इसका मतलब सिंपल सा ये हो गया कि इसमें जो साइज है वो कैसे रहनी चाहिए, नॉट मच डिफरेंट, कैटायन और एनायन के साइज लगभग क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए, ठीक है, इसी को हम इस तरह से लिख सकते हैं, फॉर दिस डिफेक्ट द कैटायन एंड एनायंस एनायंस शुड नॉट डिफर Okay.
much in size. ठीक है, ऐसा होगा. इसके एग्जाम्पल देखेंगे. फॉर स्कॉटकी डिफेक्ट, कोऑर्डिनेशन नंबर of the ions should be high. Okay. Example, NaCl, CSCl, KCl, AgBr, etc. ठीक है, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या है? स्कॉटकी डिफेक्ट. देखिए कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, मैं इसमें इसमें डिटेल में जा रहा हूँ, क्योंकि इससे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, इसके डिफरेंसेस भी आते हैं, तो यहाँ पे देखते हैं. फर्स्ट पॉइंट, डेंसिटी क्या होगा इसका? डिक्रीजेस. दूसरा, द क्रिस्टल बीइंग कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी. टू स्मॉल एक्सटेंट. By ionic mechanism. Third point, the presence of too many wires lowers lattice energy. Or the stability of crystal. अब इसके बाद हम देखेंगे फ्रैंकल डिफेक्ट. तो ये इसके कुछ पॉइंट और कॉन्सिक्वेंसेस हो गए. अब जरा बात कर लेते हैं फ्रैंकल डिफेक्ट के. फ्रैंकल डिफेक्ट क्या होता है? तो स्कॉटकी डिफेक्ट और फ्रैंकल डिफेक्ट, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है. देखिए दूसरा मीन्स चौथा, फ्रैंकल डिफेक्ट क्या होगा? देखिए फ्रैंकल डिफेक्ट में मेनली क्या होता है ना,
कि जब हम फ्रैंकल डिफेक्ट की बात करने जा रहे हैं, तो फ्रैंकल डिफेक्ट इन द सेंस व्हाट, जो कैटायन एनायन है वो मिसिंग नहीं रहता इसमें। कैसा होता है कैटायन या फिर एनायन, मोस्टली कैसा होता है कैटायन अपनी जगह छोड़ करके इंटरस्टिशियल। तो जो मैंने इंटरस्टिशियल पहले बताया था वही सेम होता है ऑलमोस्ट, बट यहाँ पे आयोनिक फॉर्म में होगा, राइट। अब देखते हैं आयोनिक फॉर्म में कैसा होता है, इसको लिखते हैं इसी पॉइंट को। दिस टाइप ऑफ डिफेक्ट इज क्रिएटेड when an ion leave its appropriate site right in the lattice and occupies an interstitial site. Occupies an interstitial site. ठीक है, a hole or vacancy is thus produced in the lattice. कैसे, यहां पे देखते हैं, ठीक है, देखते हैं इसको मैं सेट करता हूँ। ठीक है, कुछ और यहाँ पे आ जाएगा ये, ठीक है। ये देखो, अब यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग, कैटायन एनायन लेते हैं। जैसे यहाँ पे ले लिया मैंने कैटायन कैटायन कैटायन
एट एन अल्टरनेट, जैसा पहले लिया था प्रीवियसली. ठीक है, और यहाँ पे एन एन, ऐसा कुछ. ठीक है, अब होगा क्या, इसको मैंने ऐसा बना दिया. ठीक है, ये देखो यहाँ पे, ये ऐसा कुछ ले लिया. अब इस केस में हो क्या रहा है बेटा, कि जो ये कैटायन या फिर एनायन, मोस्टली कैटायन क्योंकि एनायन की साइज बड़ी होती है, कैटायन की थोड़ी छोटी होती है, वो इंटरस्टिशियल पोजीशन में, जो यहाँ पे इसका एक्चुअल पोजीशन है वहां पे छोड़ देगा, यहाँ पे नहीं रहेगा और ये आ जाएगा यहाँ पे इंटरस्टिशियल पोजीशन, यहाँ पे आ गया राइट. यहाँ पे सपोज नहीं है, वो आ गया इसके जगह पे, तो इंटरस्टिशियल पोजीशन ऑक्यूपाई कर लेता है. ठीक है, आया समझ में ये. तो यहां पे वैकेंसी क्रिएट होती है, और ये कैसा होता है इंटरस्टिशियल. कहता है ना एट इंटरस्टिशियल साइट. हाँ, ये हो गया आपका ये. अब जरा देखो इसके क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं और क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं. ठीक है, तो यहाँ पे डिफरेंस वहीं पे होता है जहां पे कैसा होता है कैटायन एनायन में डिफरेंस ज्यादा है. ठीक है, यहाँ पे इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट में लिखता हूँ. यहाँ पे देखो, यहाँ पे इलेक्ट्रो न्यूट्रलिटी ऑफ द क्रिस्टल इज मेंटेन. Maintained. Right. Since the number of cation and anion is what? Same. ठीक है, दूसरा लिखेंगे पॉजिटिव आयंस आर स्मॉल इन साइज so they usually leave their position in the lattice and occupies interstitial position. It is also called delocalization या de
लोकेशन या डी लोकेशन ऑफ डिफेक्ट्स ऐसा. दिस लोकेशन डिफेक्ट जहां पे लोकेशन अपना चेंज कर देते हैं, दैट्स कॉल्ड डिस डिफोकलेशन, राइट. अब यहां पे होता किसमें, जहां पे रेशियो इज व्हाट लो, तो कैन से दैट फ्रैंकल डिफेक्ट Frankel defects in any compound in which क्या हो रहा है, ionic compound in which the ratio cation anion is what low. ठीक है, इसके examples कैसे होंगे, मतलब cation और anion में इसके difference ज्यादा होने चाहिए, like that Z and S. AgBr AgI, AgCl, etc. ठीक है, इसके consequences क्या होंगे यहाँ पे, इसके consequences लिखता हूँ यहाँ पे. इसको मैं थोड़ा shift कर देता हूँ यहाँ पे, तो arrange हो जाएगा यहाँ पे. कॉन्सिक्वेंसेस इसके क्या क्या है, पहला देखो यहाँ पे, पहला पॉइंट इट इज काइंड ऑफ दिस लोकेशन डिफेक्ट second the closeness of like charges tend to increase tends to increase the dielectric constant. Dielectric constant of the crystal. Okay. And here the crystal showing the Frankel defect conducts electricity to a small extent. By ionic
mechanism. ठीक है, एंड लास्ट पॉइंट, डेंसिटी ऑफ क्रिस्टल रिमेन सेम. ठीक है, ये हो गया इसका फ्रैंकल डिफेक्ट. तो ये सारे जो डिफेक्ट्स हो गए ना, जितना भी मैंने बताया, दीज आर व्हाट कम अंडर दिस व्हाट स्कॉट के डिफेक्ट. तो जितने भी डिफेक्ट बताए, दीज आर व्हाट स्कॉट के डिफेक्ट. ऑल दिस डिफेक्ट कम अंडर दिस व्हाट स्कॉट के डिफेक्ट. ठीक है, ये सारे स्कॉट के डिफेक्ट हो गए. चलिए अब आगे जरा देखते हैं इसको. नेक्स्ट, इम्प्यूरिटी डिफेक्ट्स. ठीक है, सेकेंड टाइप, दैट इज व्हाट इम्प्यूरिटी डिफेक्ट. अब नाम से ही पता चल रहा है इम्प्यूरिटी मतलब क्या, कोई भी फॉरेन मटेरियल्स आ सकता है इसमें, राइट ना, बाहर से कुछ पार्टिकल्स आ गए. तो यहां पे हम लिख सकते हैं द इम्प्यूरिटी डिफेक्ट्स impurity defect arises when foreign particles atoms that is different from the host atom are present in the crystal lattice. In the crystal lattice, ठीक है. तो कोई भी foreign material आ गया, that is create what defects, ठीक है. वो कैसा defects होगा, impurity defects होगा, ठीक है. अब इसमें भी दो types के हो सकते हैं, ठीक है. एक होता है substitution और एक होता है interstitial. तो पहला देखते हैं हम लोग substitution impurity defects. इसमें पहला type था, that is what substitution impurity defect था. सब्स्टिट्यूशन इंप्यूरिटी डिफेक्ट, ठीक है. दो क्या होता है, इन दिस डिफेक्ट the foreign atoms are found at the at the lattice site in
प्लेस ऑफ होस्ट एटम। ठीक है, आपको नाम से ही पता चल रहा है सब्स्टिट्यूशन मतलब क्या होगा, जो एटम्स एक्चुअल होना चाहिए वहां पे हटा के दूसरा कुछ आ गया। ठीक है, एग्जाम्पल इसके होंगे जैसे मेटल अलॉयज, मेटल अलॉयज। ये क्या होते हैं सॉलिड सॉल्यूशन, मेटल्स। देखते हैं इसके स्ट्रक्चर कैसे होंगे, क्या बन सकता है इसमें, जरा समझो इसको, बहुत ही आसान है। यहाँ पे ले लिया मैंने कुछ एक क्रिस्टल, अब इस क्रिस्टल में सपोज ये कॉपर के एटम्स है सब, ये हम देख रहे हैं एटम ऑफ द कॉपर, हाँ ऑल दीज आर कॉपर एटम, दे आर मच कंजस्टेड एंड फॉर्म दिस सॉलिड। ऐसा कुछ हो गया, अब सपोज यहां पे कॉपर को हटा के जिंक आ गया, जरा समझो यहां पे कॉपर को रिप्लेस कर दिया और यहां पे क्या आ गया, जिंक आ गया। कॉपर रिप्लेस हो गया जिंक से, अब इसी को कहते हैं ब्रास। ये जो एटम्स है वो क्या है, कॉपर है, बट यहाँ पे अब क्या गया, जिंक आ गया, दैट बिकम व्हाट, ब्रास। ये किसका एग्जांपल हो गया बेटा, ब्रास का। सो दिस इज कॉल्ड व्हाट, सब्स्टिट्यूशन इम्प्यूरिटी डिफेक्ट। ठीक है, अब जरा देखो यहाँ पे इंटरस्टिशियल इम्प्यूरिटी डिफेक्ट क्या होते हैं, वहां पे देखते हैं। दूसरा ठीक है, देखो यार इन दिस defect, the impurity atom occupy interstitial space, स्टील का एग्जांपल ले लेते हैं, यहां पे देखिए ये सारे आयरन के पार्टिकल्स हैं, एटम्स हैं। अब इसके जो इंटरस्टीशियल पोजीशन है उसमें कोई छोटा फॉरेन एटम आ गया जो इस पे फिट बैठ सके, ये सब कैसे हो गए यहाँ पे, एटम कैसे हैं Fe के आयरन के, बट इसके बीच में जो गैप है ना यहाँ पे कोई आ गया एटम ऐसा फॉरेन एटम, That is what carbon.
ठीक है, तो ये क्या हो गया, स्टेनलेस स्टील हो गया। तो ये कैसा डिफेक्ट हो गया, इंटरस्टिशियल इंप्योरिटी डिफेक्ट, राइट है, दैट इज कॉल्ड व्हाट, इंटरस्टिशियल इंप्योरिटी डिफेक्ट। ठीक है, तो दो टाइप के इंप्योरिटी डिफेक्ट हो गए, एक हो गया आपका सब्स्टिट्यूशन, दूसरा हो गया इंटरस्टिशियल। अब जो थर्ड है अपना नॉन स्टोइकोमेट्रिक, उसकी बात कर लेते हैं। ठीक है, थर्ड इफेक्ट थर्ड वन इट इज कॉल्ड व्हाट, नॉन स्टोइकोमेट्रिक डिफेक्ट। तो इसमें मैंने दो टाइप के डिफेक्ट बताए थे, एक मेटल डिफिशियंट डिफेक्ट और मेटल एक्सेस डिफेक्ट। ठीक है, तो दोनों मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, मेटल डिफिशियंट और मेटल एक्सेस कैसे होता है। ठीक है, पहले ये क्या होता है नॉन स्टोइकोमेट्री, तो दिस डिफेक्ट अराइजेज व्हेन द रेशियो ऑफ नंबर ऑफ एटम्स ऑफ वन काइंड टू दैट ऑफ अदर काइंड और रेशियो ऑफ नंबर ऑफ कैटायंस टू एनायंस एनायंस बिकम्स डिफरेंट from that indicated by its chemical formula. ठीक है, इसका मतलब इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि स्टोइकोमेट्री ऑफ कंपाउंड इज व्हाट चेंज, चेंज हो गया, स्टोइकोमेट्री क्या हो जाएगा यहाँ पे, चेंज हो जाएगा। ठीक है, ये टू टाइप्स होंगे, पहला इसमें क्या बताया था मैंने आपको, पहला दैट इज फर्स्ट वन इज व्हाट, मेटल डिफिशियंसी डिफेक्ट, मेटल डिफिशियंसी डिफेक्ट मीन्स व्हाट, this type of defect possible, okay, only in compound
only in compound of metals that shows variable oxidation state. कैसे होगा यहाँ पे जरा समझो इसको, मैं एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है? लिखने से ज्यादा आपको ये चीजें समझ में आने जानी चाहिए, फटाक से मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखो सपोज एक क्रिस्टल ले लिया मैंने यहाँ पे, ये मैं एक्सप्लेन करता हूँ तो आप अपने ओन स्टेटमेंट में आप लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये समझो जरा यहाँ पे, अब सपोज NiO का मैं क्रिस्टल बना रहा हूं, हियर वी राइटिंग दिस व्हाट Ni, Ni के ऊपर चार्ज कितना होता है प्लस टू, राइट? और यहां पे लिख दिया मैंने O माइनस Ni टू प्लस, चलिए मैं O माइनस बाद में लिखता हूं, Ni टू प्लस, फिर यहां पे हो जाएगा Ni टू प्लस, ठीक है? अब यहां पे ले लेते हैं इसको, देखो यहां पे क्या आ जाएगा Ni टू प्लस, Ni टू प्लस, ठीक है? चलिए यहाँ पे देखते हैं, तो थोड़ा सा डिस्टेंस बढ़ा देते हैं, राइट? और फिर अब यहाँ पे लेते हैं O माइनस, अब जरा इसको समझो यहाँ पे मैं क्या बताने जा रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। लिसन, इन दिस क्रिस्टल सपोज ये Ni जो 2 प्लस है ना, इसको रिप्लेस कर दे Ni 3 प्लस में, मेरी बात को बहुत ध्यान समझना, सपोज ये जो Ni 2 प्लस था ना, इसको रिप्लेस कर दिया Ni 3 प्लस में, Ni 3 प्लस, और एक Ni प्लस टू प्लस को रिप्लेस कर दिया Ni थ्री प्लस को, समझो जरा सर। तो अगर दो Ni टू प्लस निकले यहां से और दो थ्री प्लस आ गए, इसका मतलब इसकी जो न्यूट्रलिटी है वो क्या हो जाएगा, डिसबैलेंस हो जाएगा, और जैसे ही न्यूट्रलिटी डिसबैलेंस हुआ, इसका मतलब एक Ni और रिप्लेस हो जाएगा यहां से, तभी तो होगा ना बेटा, देखो समझो मेरी बात को, Ni 2 प्लस के तीन आयंस मिलकर के प्लस सिक्स बनाएंगे, देखो यहां पे Ni 2 प्लस, Ni 2 प्लस, Ni 2 प्लस विल बी इक्वल टू Ni 3 प्लस एंड Ni 3 प्लस,
आर यू एग्री विद दिस? तभी तो न्यूट्रलिटी मेंटेन होगी, यहाँ पे 6+6 हो गया और यहाँ पे भी प्लस 6 हो गया, तो 3 Ni2+ निकलेंगे तो 2 Ni3+ आ जाएंगे। तो आप देख रहे हो कि Ni2+ को रिप्लेस किया अगर Ni3+ ने, तो यहाँ पे एक वैकेंसी क्रिएट हो गई, राइट? तो अभी तक जो इसका फॉर्मूला था, राइट, वो क्या फॉर्मूला था? NiO। अब ये फॉर्मूला रॉन्ग हो गया, अब यहाँ पे फॉर्मूला क्या हो गया, क्योंकि Ni अब तो कम हो गया ना इसके रेशियो में, तो नाउ इट बिकम व्हाट? Ni 0.97 0.9701। तो जितना ऑक्सीजन होगा उससे थोड़ा कम हो जाएगा क्या अभी? नियॉन, निकल। रीजन बिहाइंड दैट कि यहाँ पे जो वैलेंसी है, मैंने बताया कि ये डिफेक्ट सिर्फ वहीं पे क्रिएट होंगे जिसकी वेरिएबल वैलेंसी होगी। तो निकल की वेरिएबल वैलेंसी होती है +2 और +3 दोनों होती है, तो +2 वाले 3 आयंस को रिप्लेस किया 2Ni3+ ने और एक वैकेंसी क्रिएट हो गई, तो इसकी न्यूट्रलिटी मेंटेन हो गई, लेकिन जो रेशियो आया वो चेंज हो गया, मतलब इसकी स्टेक्योमेट्री जो थी वो चेंज हो गई। अभी तक इसकी स्टेक्योमेट्री क्या थी? फॉर्मूला में NiO लिखते थे, बट अब जब लिखेंगे तो Ni 0.9720। इट मींस व्हाट? दिस स्टेक्योमेट्री विल चेंज। समझ में आया ये? Yes. Yes, sir. Become ये. This is called what? Metal deficient effect. अब इसी तरह से होता है एक metal excess defect. ठीक है, देखते हैं metal excess क्या होते हैं. अब इसको अपने own statement में आप लिख सकते हो इसी चीज को, मैंने सिर्फ बता दिया आपको. तीसरा देखो यहाँ पे. Sorry, इसी का दूसरा part. That is what metal excess. Huh? अब ये क्या होता है? मेटल एक्सेस, अब जब यहां पे एक एक्स्ट्रा आ जाता है, ठीक है, ये भी टू टाइप्स के होंगे, हाँ, देखिए टू टाइप्स का, टू टाइप्स। पहला इसमें न्यूट्रल एटम और एन एक्स्ट्रा पॉजिटिव आयन occupies interstitial position. ठीक है, एग्जाम्पल लेते हैं ZnO पर। ठीक है, अब जरा मेरी बात को समझो, यहां पे क्या हो रही चीजें, कैसी हो रही है। अब यहां पे दो टाइप के हो सकते हैं, देखो, फर्स्ट और सेकंड, दोनों चीजें मैं एक्सप्लेन करता हूं। फर्स्ट केस में क्या हो रहा है बेटा, यहां पे और सेकंड में, ये देखो हो क्या रहा है यहाँ पे, देख सकते हैं, अब यहां पे अगर मैं ले रहा हूं जिंक, बहुत ध्यान से देखना पे, मैम टेक दिस वर्ड Zn2+, ठीक है,
Zn2 plus. And here I'm taking this O minus. Okay. यहाँ पे लिया मैंने O माइनस और O माइनस ठीक है ऐसा कुछ ले लिया मैंने. अब ये देखो यहाँ पे इस केस में क्या हो रहा है, एक न्यूट्रल Zn एटम यहाँ पे एक्सेस आ गया. कहाँ पे आ गया? इंटरस्टिशियल पोजीशन पे. तो इसको बोलेंगे मेटल एक्सेस, डेफिनेटली इसको बोलेंगे. यहाँ पे क्या हो गया देखो, न्यूट्रल Zn एटम एक एक्सेस हो गया. लेकिन यहां पे क्या हो रहा है इस केस में अगर मैं देखने जाऊं तो सेकेंड टाइप में पहले तो Zn ले लेते हम लोग, Zn2 plus और Zn2 plus. ऐसा कैसे सर? अब ऑक्सीजन ले लेते हैं यहां पे, ऐसा कुछ हो गया. अब वो क्या रहा है यहाँ पे, समझो जरा इसको कि Zn आयन जो एक्स्ट्रा आएगा ना, ध्यान से देखना. अब यहाँ पे Zn कैटायन आ गया राइट, देखो यहाँ पे Zn कैटायन आ गया, वहां पे न्यूट्रल था यहाँ पे कैटायन आ गया. जब कैटन आएगा तो इसके साथ साथ इलेक्ट्रॉन भी तो आएंगे क्योंकि तो प्लस है ना, तभी तो न्यूट्रलिटी मेंटेन होगी. एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ गया सपोज और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ गया, तो यू आर ऑब्जर्विंग दिस इलेक्ट्रॉन आल्सो प्रेजेंट इन दिस इंटरस्टिशियल साइट. तो अगर एक्स्ट्रा आयन आएगा तो उसके साथ इलेक्ट्रॉन आएगा, तभी ये मेंटेन रहेगी न्यूट्रलिटी. तो दो टाइप के एक्सेस वाले हो गए. मेरी बात को बहुत ध्यान समझो, यहाँ पे क्या हो गया ये Zn प्लस आयन राइट, और ये क्या बेटा यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है. जस्ट अ मिनट, ये दिस इज व्हाट इलेक्ट्रॉन. तो Zn प्लस आयन एंड इलेक्ट्रॉन एट इंटरस्टिशियल साइट ठीक है. तो ये भी मेटल एक्सेस हो गया. आप देख रहे हो ना यहाँ पे एक्सेस है, आपको समझ में आ रही चीजें राइट. अब यहाँ पे जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, फॉर्मूला Zn O बिकम Zn वन प्लस एक्स ओ वन एक्स्ट्रा आ गया, दैट वर्ड इज कॉल्ड व्हाट मेटल एक्सेस डिफेक्ट. अब जो Zn O का फॉर्मूला था जो यहाँ पे स्टेक्योमेट्री इसकी थी 1:1 की, वो चेंज हो चुकी है. अभी दिस बिकम व्हाट 1 plus x into O is what 1. तो ये चेंज हो गया, आपने देखा कि मेटल एक्सेस एक्स्ट्रा आने से इसमें डिफेक्ट क्या हो गया. दो टाइप के हो सकते हैं, एक न्यूट्रल हो सकता है, एक आयन हो सकता है. न्यूट्रल में तो सिर्फ एटम आ गया, न्यूट्रलिटी मेंटेन है,
बट जब आयन आएगा तो उसके साथ इलेक्ट्रॉन भी आएंगे और इलेक्ट्रॉन ऑक्यूपाई करेंगे इंटरस्टिशियल पोजिशन. क्लियर है? एक लास्ट वन, दैट इज लास्ट एंड इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट. बाई एनायन वैकेंसीज, या यहां पे बोलेंगे कलर और एफ सेंटर, कलर और एफ सेंटर कैसे होते हैं देखें आपको. ठीक है, यहां का पूरा जो प्रोसेस है वो कैसा है. Na plus Cl minus will give what? NaCl plus E minus electron extra. अभी इस चीज को मैं एक्सप्लेन करता हूं आपको, स्ट्रक्चर से सारी चीजें समझ में आ जाएंगे आपको दो मिनट में. इसके बाद टेंशन अबाउट दिस, ये F center क्या होता है, कैसे डिफेक्ट किए होते हैं वो मैं बता रहा हूं आपको. देखो यहां पे चलिए यहां पे समझते हैं इसको. अब सपोज कैटायन एनायन का पूरा एक अल्टरनेट जगह है सोडियम और क्लोराइड है ना, NaCl की बात कर रहा हूं मैं, और यहाँ पे मैं NaCl नहीं लिख रहा हूं, मैं बस प्लस और माइनस दे रहा हूँ. ठीक है, कैसे देखो यहाँ पे, प्लस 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 मीन्स व्हाट, सोडियम की बात कर रहा हूं मैं. अब माइनस ले लेते हैं आप, ये न्यूट्रलिटी मेंटेन हो गई इसकी और ये हो गया क्रिस्टल. अब होगा क्या, अगर सोडियम फ्लोराइड के क्रिस्टल को हम लोग सोडियम वेपर में हीट करते हैं, राइट, इसमें हीट करें सोडियम वेपर में, तो जैसे सोडियम वेपर में हम इसको हीट करेंगे ना, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या आएगा, Na, सोडियम वेपर में इसको हीट कर रहे हैं हम लोग, और जब सोडियम वेपर में हीट करते हैं तो क्या करता है, ये अपना इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा माइनस, और जैसे ही रिलीज करेगा वो ये कन्वर्ट जाएगा किसमें, Na प्लस में. जब Na प्लस में हो जाएगा तो ये Cl माइनस यहां से मूव करेगा, देखो यहां से Cl माइनस मूव करेगा, यहां से Cl माइनस मूव किया, Cl माइनस, और ये दोनों ने मिलकर के क्या बना दिया, NaCl. अब ये जो इलेक्ट्रॉन है ना, वो इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा, यहां पे आएगा,
यहाँ पे जो वैकेंसी क्रिएट हो गई सीएल माइनस के मूव करने से, वहां पे कौन आ गया? इलेक्ट्रॉन आ गया. कौन सा इलेक्ट्रॉन? ये इलेक्ट्रॉन, राइट. ठीक है, तो यहां पे आप देख रहे हैं ना कि इलेक्ट्रॉन ने आकर के इसके न्यूट्रलिटी को मेंटेन कर दिया. सीएल तो यहीं से गया, बट एक्स्ट्रा क्या आ गया? सोडियम. इसी को बोलते हैं मेटल एक्सेस डिफेक्ट. मेरी बात समझ में आ गई? सोडियम क्लोराइड क्रिस्टल को जब हम हीट करते हैं सोडियम वेपर में, तो सोडियम वेपर, सोडियम के एटम जो होते हैं इसके सरफेस पे आके चिपक जाएंगे, और जैसे ही आएगा तो वो अपना इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा. इलेक्ट्रॉन रिलीज करके एनए प्लस में बना, जैसे ही एनए प्लस बनेगा सीएल माइनस अपना क्रिस्टल को जगह छोड़ करके जाकर के एनए प्लस से कंबाइन होकर के एनएसीएल बना देगा, और जैसे ही एनएसीएल बनेगा तो जो एनए प्लस से इलेक्ट्रॉन रिलीज किया था वो इलेक्ट्रॉन आ जाएगा यहाँ पे, और एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होने की वजह से इसी को बोलते हैं एफ सेंटर. इसी को बोलते क्या? एफ सेंटर. और एफ सेंटर की वजह से यह क्या शो करता है? कलर शो करता है, राइट है. अब इसका फॉर्मूला जो था एनएसीएल, नाउ एनएसीएल बिकम Na1 plus X और Cl. थोड़ा सा यहाँ पे Na ज्यादा हो गया. That is called what? Metal excess defect. Right है? सबको ये सारी चीजें समझ में आ गई बेटा? Yes. Yes sir. चलिए, तो ये पूरा चैप्टर आपका हो गया ये, ठीक है. आज इतना ही. नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे दूसरा कोई चैप्टर. हाँ.